بالله رب العالمين والعاقبه للمتقين الصلاه والسلام على رسوله الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي معزز خواتین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ایم ایس انصاری اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل دی انصاریل خواتین حضرات آج کے جو ہم اس ویڈیو میں بات کرنے والے ہیں اس کا موضوع ہے کہ تلاوت کرنے کے آداب دیکھیں قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جس میں بیش بہا اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں اور اللہ تعالیٰ نے انعامات کا ذکر کیا ہوا ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرتے ہیں اور ان لوگوں کے لیے جو ہیں عذاب کا ذکر بھی کیا ہے جو لوگ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں اور بہت سے ایسے واقعات بہت سے ایسے قوموں کے واقعات جو ہیں اس پہ ذکر ہے جو ہمارے لیے ایک جو ہے سبق آموز واقعات ہیں اگر کوئی اسے پڑھے تو ضرور اسے جو ہے وہ عبرت لے کے پرانی قوموں نے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کیں ان کو ساتھ جو ہے وہ کیا ان کو عذاب الہی دیا گیا تو ہمیں قرآن مجید کا جو ہے بخوبی اور باغور طریقے سے جو ہے اس کا مطالعہ کرنا چاہیے اس کو سمجھنا چاہیے اور عمل کرنا چاہیے تو ہم قرآن مجید کو جو ہے تلاوت کرنے کے حوالے سے جو ہم اس ویڈیو میں بات کریں گے کہ جب ہم تلاوت کرتے ہیں قرآن مجید کے تو ہمیں کن آداب کا جو ہے وہ خیال رکھنا بے حد ضروری ہے تو دیکھیں سب سے پہلے اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہر بچے یا ہر مسلمان کو یہ چاہیے کہ قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے وضو اور مسواک کریں اور خوشبو لگائیں دیکھیں وضو جو ہے یہ دو چیزوں کے لیے لازم ہے کہ ایک وقت جب آپ نماز جو ہے وہ قائم کرنے لگیں اس وقت اور دوسرا اس وقت جو ہے جب آپ قرآن مجید کو بطور جب ہاتھ میں پکڑ کر پڑھنے کے ارادے سے جو ہے اس کو ہاتھ سے میں پکڑیں قرآن مجید کو تب جو ہے وضو کرنا چاہیے ہمیں لازمی تو یہی ہے کہ سب سے پہلے آداب میں جو آتا ہے کہ قرآن مجید کو جو اگر آپ تلاوت کرنے لگے ہیں تو اس سے پہلے آپ کو چاہیے کہ آپ اچھی طرح جو ہے وضو کر لیں اور مسواک بھی جو خوب کریں مسواک بھی جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک محبوب سنتوں میں سے ایک محبوب سنت ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اچھی خوشبو بھی لگائے اسی طرح نمبر دو میں ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے اپنے جسم اور کپڑے کو صاف کرنے کا خیال رکھیں لیکن صفائی نصف ایمان ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے صاف ستھرا رکھیں ہمارے جسم بھی جو ہے وہ صاف ستھرا ہو اور جو ہم نے لباس ہم نے پہنا ہوا ہے اس کا بھی صاف ستھرا ہونا لازم ہے تو اس میں کسی قسم کی کوئی ناپاکی نہیں ہونی چاہیے تو اس چیز کا جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگیں تو اس چیز کو آپ ضرور خیال اس کا کیا کریں کہ آپ جو ہے پاکی کا دھیان رکھیں اسی طرح نمبر تین میں ہے کہ قرآن مجید کی خوب عظمت اور وقت ہمارے دلوں میں ہو کہ قرآن مجید کو جو ہے ہمارے دلوں میں ایک بہت اہمیت ہونی چاہیے دیکھیں قرآن مجید سے جو ہے جب آپ پڑھتے ہیں تو یقیناً آپ کو جو ہے ایک روحانی طور پر جو ہے آپ ایک مضبوط بھی ہوتے ہیں اور آپ کا جو ایمان ہے وہ بھی مضبوط ہو رہا ہوتا ہے اور پاک بھی ہو رہا ہوتا ہے آپ کی روح پاک ہو رہی ہوتی ہے تو اسی طرح جو کہ قرآن مجید کی ہمیں جو ہے خوب اس کی عظمت کو سمجھنا چاہیے اس کی وقت جو ہے ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے کیوں کیونکہ قرآن مجید جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہمارے لیے ہدایت کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے ایک بہت ہی دنیا کی سب سے بہترین اور غلطیوں سے پاک جو ہے حکمت سے بھری ہوئی اور جو ہے اللہ تعالیٰ کی یہ کتاب ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اس کی عظمت کریں اس کی جو ہے اس کی وقت جو ہے ہمارے دلوں میں لازمی موجود ہونے چاہیے اس کے آداب میں شامل ہیں اسی طرح نمبر چار میں ہے کہ باوضو اور قبلہ رخ ہو کر تلاوت کریں وہ تو دیکھیں کہ کوشش بلکہ 100% اس کو یقینی آپ ضرور بنائیں کہ جب بھی آپ تلاوت کریں تو سب سے پہلے وضو کا خیال رکھنا آپ کو بے حد ضروری ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ آپ کا جو ہے قبلہ رخ آپ ضرور ہوں پھر اس کے بعد جو ہے آپ تلاوت کریں یہ بھی اس کے آداب میں شامل ہے پھر اس طرح نمبر پانچ میں ہے کہ تلاوت کرنے میں جلدی مت کریں
अब कुरान मजीद को जो तिलावत करना है, उसको जो पढ़ना है, निहायत आराम से और ठहर ठहर कर जो है उसको पढ़ें। ये कुरान मजीद ने भी कहा है कि कुरान मजीद को ठहर ठहर कर पढ़ा जाए, जल्दबाजी में ना पढ़ा जाए, कि ऐसा ना हो कि आप जल्दबाजी में आप जो है लफ्ज़ को जो आपने पढ़ना हो आप उसको कुछ और पढ़ दें, तो इससे क्या है कि जो उसके मतलब जो है वो उसका उलट हो जाता है। तो उल्टा बजाय आपके इसको कि आपको इसका अजर सवाब मिले, उल्टा आपको जो है इसका गुनाह मिल जाता है। तो तिलावत करते वक्त इस चीज़ का ख्याल, इस चीज़ के आदाब का ख्याल रखना ज़रूरी है कि आप उसमें जल्दी जल्दी जो है तिलावत ना करें, बल्कि आहिस्ता और आराम आराम से उसकी तिलावत करें। इसी तरह नंबर 6 में है कि किरत से तिलावत करें। किरत से मुराद कि प्रॉपर उसको एक किरत करें कि जाए, अगर नहीं आती तो आप किसी मौलवी साहब से जो है आप उसकी किरत को सीखें, किसी हाफिज से जो है उसकी किरत को सीखें, ताकि जब आप तिलावत करें तो एक अच्छी किरत के साथ, एक अच्छी आवाज़ के साथ जो है आप उसकी तिलावत करें। ये भी इस कुरान मजीद के जो है आदाब में, तिलावत के आदाब में शामिल है। इसी तरह नंबर 7 में है कि जब तिलावत इस अज़्म के साथ करें कि कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को बदलूँगा कुरान को, यानी कि बस ऐसा ना हो कि बस आप एक खाना पूरी कर रहे हो कि आपने बस पढ़ा और बंद करा और रख दिया, बल्कि आप कुरान को समझें, कुरान को तर्जुमे के साथ आप पढ़ें, उसकी तफसीर पढ़ें, उसमें एक एक मैसेज जो अल्लाह ताला ने जो है एक हिकमत इसमें जो भरी हुई है, इसमें जो कितने काफ़ी ऐसे नुस्खे भरे हुए हैं, कितने वाक़ियात भरे हुए हैं, आप इन सब को देखें, सुनें, परखें और इसके मुताबिक आप ये ख़ुद इरादा करें कि मैं जो हूँ जो अपने इस चीज़ का इरादा अपने दिल में ज़रूर रखें कि मैं अपनी ज़िंदगी को बदलूँगा और कुरान मजीद में जो अल्लाह ताला के अहकाम आते हैं उसके मुताबिक जो है अपनी आप को ज़िंदगी में डालूंगा। तो ये भी इसके आदाब में शामिल है। इस तरह नंबर 8 में है कि देखिए तिलावत करने से पहले आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए, ताकि अब शैतान से जो सबसे पहले आप पनाह मांगे कि जब भी कुरान की आप तिलावत करने लगें और कोई भी काम जो है शुरू करने से पहले जो है आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से पढ़ा करें। तो कुरान मजीद भी पढ़ते वक्त या तिलावत करते वक्त भी जो है आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो है ज़रूर पढ़ा करें, ये भी उसके आदाब में शामिल है। ख़वातीन हज़रात, इसी तरह ये है कि देखें कुरान मजीद को नंबर 9 में है कि कुरान मजीद को किसी रहन में या किसी ऊंची जगह पर रखें। अब ऐसा ना हो कि आपने अगर ज़मीन पर बैठे हुए हैं तो आपने कुरान मजीद को भी ज़मीन में रखा हुआ है, तो ये उसकी इस तरह बेअदबी होती है। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें, या तो कुरान मजीद को अपने हाथ में इस तरह पकड़ें कि वो एक उसके ज़मीन से जहाँ बैठे हैं उससे कुछ ज़रा ऊँचा हो, या उसके लिए आप रहन वगैरह जो बाज़ारों से मिलते हैं आप उसका इस्तेमाल करें, ताकि जो है एक उसका जो अदब है, जो कुरान मजीद की बेअदबी ना हो उसका अदब का ख्याल रखा जाए, और फिर आप जो है इसके बाद तिलावत करें। तो ये उसके आदाब में शामिल है कि कुरान मजीद को ऊँचा रखा जाए। इसी तरह नंबर 10 में है कि तिलावत के दौरान जो है इधर उधर की बातें ना किया जाएँ और ना ही ध्यान इधर उधर लेकर जाएँ। जब आप कुरान मजीद पढ़ने लगें और इवन आप नमाज भी पढ़ने लगें तो कुरान में, तो आपको चाहिए कि अपना सारा फोकस जो है उसी काम में रखें। तिलावत अगर आप कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो नहायत अदब लिहाज से जो पढ़ें, जैसा कि आजकल है कि मोबाइल के जो है दौर है, तो मिनट मिनट बाद जो है मोबाइल हम खोल कर चेक करते हैं, हमारी आदत ऐसी बन चुकी हुई है, तो इस चीज़ को अवॉइड करें। और जब आप कुरान मजीद की तिलावत करने लगें तो आपका सारा का सारा फोकस जो है उसकी तिलावत पर होना चाहिए, और इधर उधर की बातें जो हैं अपनी जहन में बिल्कुल मत लेकर जाएँ, ना ही आप अपना जो ध्यान इधर उधर लेकर जाएँ, कि जिससे क्या हो कि आपको जो है कुरान की जो है जो आप तिलावत कर रहे हैं उसके ख़ुद भी आपको समझ में ना आए कि आपने क्या पढ़ा है, और हो सकता है कि इस तरह आप कुरान पढ़ते पढ़ते गलत पढ़ जाएं। तो बेहतर यही है कि जब आप कुरान को तिलावत करने लगे हैं तो आप उस पर सारा फोकस जो है उसी पर रखें। इसी तरह नंबर 11 में है कि दौरान तिलावत अगर कोई ज़रूरी बात करनी हो तो मुख्तसर बात करके फिर आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ कर जो है वो तिलावत जो है दोबारा शुरू करें। तो कितनी अच्छी बात है, देखें इसकी कि अभी आदाब में है कि जब अगर तो कोई ऐसी ज़रूरी बात पेश आ गई है जो आप कहते हो कि समझते हो कि ये बात मुझे करनी चाहिए, अगर मैं तिलावत करूँ उस दौरान जो है मेरे से कोई बात ऐसी पूछी गई है तो मैं उसका जो है जवाब दूँ, तो बेहतर ये है कि इसके लिए आपको अगर बहुत ही ज़्यादा नहायत ज़रूरी है तो आपको जो है मुख्तसर बात करें, थोड़ी बात करें, उसके बाद दोबारा से जो है अपनी तिलावत की तरफ जो आप कर रहे हैं उस पर मशगूल हो जाएँ, क्योंकि उससे पहले क्या है आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम जो है आप उसकी ज़रूर पढ़ लें। इसके बाद क्या है कि देखिए नंबर 12 में है
कि कुरान को देख कर पढ़ने का सवाब जबानी पढ़ने से ज़्यादा होता है। वो तो देखें कि इसके असरात भी ज़्यादा होते हैं। अगर आप कुरान को हाथ में पकड़ कर और उसको देख कर पढ़ेंगे तब आप जो है आप देखेगा स्पिरिचुअली और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, आप ब्लेस्ड होंगे, अल्लाह ताला की जो है रहमतें आप पर होंगी। और यकीन करें कि आप इसको जितने अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, देख कर पढ़ेंगे, किरत अच्छी आवाज़ में करेंगे, तो यकीन जो है देखेगा कि आपको ख़ुद भी पढ़ने का और सुनने का मज़ा आएगा, दूसरे लोगों भी अगर जो आपको सुनेंगे तो यकीन उसका भी जो है उसको बहुत सुरूर आएगा। तो कुरान मजीद को क्या है कि देखें, देख कर आप पढ़ें और ज़बानी भी आप पढ़ सकते हैं, ज़बानी पढ़ने में मना नहीं है। जैसे कि जब बताया गया कि देख के पढ़ने का सवाब जो है वो ज़्यादा है ज़बानी पढ़ने की निस्बत, तो ये भी क्या इसके आदाब में शामिल हैं, कोशिश ये करें। अगर आपको ज़बानी याद भी है, अगर आप हाफिज़ कुरान भी है, तो फिर भी अगर आपने कुरान मजीद की तिलावत अगर आप कर रहे हैं तो बेहतर यही है कि आप जो है कुरान मजीद को देख कर फिर उसकी तिलावत करें, ये भी उसके आदाब में शामिल है। अब उसके बाद ये है कि नंबर 13 में है कि खुश अलहानी से पढ़ने की कोशिश करें, कि एक अच्छा अंदाज उसका अपनाएं, अच्छी उसके लिए आवाज़, अच्छी उसके जो अल्फाज के अदा करने का जो सही तरीका है वो उस तरीके से जो है आप उसको पढ़ने की कोशिश करें। अगर आपको नहीं पता कि किस लफ्ज़ को किस तरह उसकी अदायगी करनी है, तो आप उसके लिए आप किसी जो है हाफिज़ से या किसी मौलवी से या जो किरत जो करता है किसी से आप हेल्प ले लें, लेकिन आप उसको जो है अच्छी तरह पढ़ने की, उसको अल्फाजों को अच्छी तरह अदा करने की भी जो है वो कोशिश करें, ताकि आप जब उसकी तिलावत करें तो आपको एक जो है एक अच्छा एक महसूस भी हो कि जिसकी जो आवाज़ जो सुनने में के भी जो है वो काबिल हो। तो इस तरह खुशहालानी से जो है कुरान मजीद की तिलावत करने की जो है आपको चाहिए कोशिश करनी चाहिए। और सर आखिरी पॉइंट ये है कि कुरान की तरफ पीठ करके ना बैठें, क्या ये इस चीज़ का जहन नशीन कर लें कि कुरान की तरफ जो है वो पीठ करके आपको नहीं बैठना चाहिए, ये भी इसके आदाब में शामिल है। तो ख़वातीन के साथ ये कुछ 14 पॉइंट थे जो कि तिलावत करने के आदाब से मुतल्लिक थे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस छोटे से वीडियो में काफ़ी कुछ समझ आ गई होगी और इंशाल्लाह आप इस पर ज़रूर अमल भी करेंगे। बाकी इस हवाले से आप अपनी खुद की क्या राय रखते हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको हमारी आज की वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो आप इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय के साथ ज़रूर कीजिएगा। और हमें यह भी बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। इसके अलावा मज़ीद अच्छे और कई ऐसे डिफरेंट इस्लामिक और अहदीस की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट करके वहाँ कई वीडियोस देखकर उनसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो जाते जाते ये कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल दिन इंसार इनको सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि नई वीडियो अपलोड होने पर आपको सबसे पहले इत्तला मिले। तो मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक लेला हाफिज़। आप अपना बेहद ख्याल रखिएगा और दुआ में हमें याद रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।